بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد التماع سورة فاتحہ کے تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے اور ہم سب کے آبا اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور خصوصاً آیت اللہ العظمہ سید شہاب الدین مرعشی نجفی اور آیت اللہ العظمہ سید ابو القاسم موسوی الخوئی کہ جن دونوں حضرات کی رحلت اسی ماہ سفر کے ان ایام میں ہوئی تھی رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہ ایام آل رسول کی اسیری کے ایام ہیں اور ایک مشہور قول کے مطابق اسیروں کا قافلہ 40 پر کربلا پہنچا اور عزاداری کا اصل ہدف ہی یہی ہے کہ رسول آل رسول کے فضائل بیان ہوں، رسول آل رسول کے مصائب بیان ہوں، اور جب مصائب بیان ہوں تو ان مصائب کے ڈھانے والوں کے چہروں سے نقابوں کو ہٹایا جائے۔ اب کیونکہ 40 کے ایام ہیں لہذا ہماری کوشش رہے گی کہ زیارت 40 کی جانب توجہ دلائی جائے اور ضمناً اس میں زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جنرلی ڈسکس ہوگی، اور پھر ظاہر ہے کہ جب زیارت ڈسکس ہوگی تو خود بخود امام کے فضائل، اور کیونکہ اسیری کے ایام ہیں تو اسیران کربلا کا کچھ ذکر، اور پھر اسی طریقے سے عالم اسیری میں جو جو واقعات پیش ہوئے تو ان کو انشاءاللہ بیان کیا جائے گا۔ لیکن جو اصل موضوع ہمیشہ ہم شروع کی مجالس میں ڈسکس کرتے ہیں، چاہے 10 مجالس ہوں، چاہے 5 مجالس ہوں، اور چاہے حتیٰ 3 مجالس ہوں، تو جہاں بھی سلسلہ وار مجالس ہوتی ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جناب سیدہ صلوات اللہ و سلام علیہا کے مصائب کی جانب توجہ دلائی جائے، کیونکہ تمام مصائب کربلا کا اور پھر جنرلی تمام مصائب اہل بیت علیہ السلام کا دار و مدار جو ہے وہ جناب حضرت فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ و سلام علیہا کے مصائب۔ تو یہ موضوع ایسا ہے کہ یہ کبھی بھی کہیں بھی کوشش ہی ہماری ہوتی ہے کہ اس کو فراموش نہ کیا جائے، کیونکہ حق اور باطل کی تمیز کے لیے جناب سیدہ کے مصائب بڑے ضروری ہیں۔ اور پھر اسی طریقے سے ضمناً اس کو بھی ڈسکس کریں گے، ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے، اور
इस दफा भी तफसील से डिस्कस किया कि वाकई करबला की जिम्मेदारी मुकम्मल तरीके से यजीद मलऊन खबीस से पलीत पर डालना खुद एक ये पलीत साजिश है। हमने ये नहीं कहा कि यजीद पर डालना, हमने कहा मुकम्मल तरीके से यजीद पर डाल देना, यानी ऐसा जाहिर कर देना कि ये एक 30-35 साल का जवान फासिक फाजर जानी शराबी था और ये काम गलती में हो गया, अचानक हो गया, तो ऐसा नहीं है। ये काम 61 हिजरी में मुआविया के मरने के बाद अचानक नहीं हुआ। इस काम की बुनियाद अशरफुल अंबिया की शहादत के बाद 11 हिजरी में पड़ी। वाकई करबला 61 हिजरी में हुआ लेकिन नतीजा 50 साल का है, चंद दिनों का नहीं है। और दुश्मनाने अहले बैत लाना, अल्लाह सुभाना व तआला की तमाम मलाइका की तमाम अंबिया की तमाम औसिया और तमाम मोमिनीन जिन्न व इंस की लानत हो दुश्मनाने मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। और खुदावंद तबारक व तआला तमाम मलाइका तमाम अंबिया तमाम औसिया और तमाम मोमिनीन जिन्न व इंस का दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। और इस मौजू को डिस्कस करने का असल हदफ ही यही है कि हमारे मोमिनीन इस साजिश से आशना हों कि ये जो आप देखते हैं कि बाज़ दफ़ा लोग बनू मैया पर बाज़ दफ़ा लोग माविया पर डालकर जो है वो ना समझें कि उन्होंने हक अदा कर दिया है, वो दर हकीकत असल मुजरिमों को बचाना चाहते हैं। वो ये बताना चाहते हैं कि हालात अचानक माविया के जमाने में खराब हो गए या मिसाल के तौर पर यजीद ने खराब कर दिए, और बास तो माविया का भी नाम नहीं लेते, बस बनू उमैया को बनू अब्बास को कह के गुजर जाते हैं, लेकिन इसमें हम ये समझते हैं कि बड़ा शायद कोई इल्मी काम उन्होंने कर दिया, जबकि वो दर हकीकत ये एक इल्मी खयानत करके खाइनों को बचाना चाह रहे हैं। तो जनाब सैयदा की शहादत को बयान करने का असल हदफ यही है, और फिर हमने क्लियर ये भी बता दिया ताकि वाकई करबला को किसी एक फर्द यानी यजीद के जिम्मे मुकम्मल तरीके से ना डालें। अब ये गो अलग बात है कि यजीद को भी बचाने की कोशिश हो रही है, तो यहाँ तो कोशिश हो रही है कि यजीद को भी बचा लिया जाए, और वहाँ साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि यजीद ही सिर्फ इस जुल्म में शामिल नहीं था बल्कि इसकी जानिब आइम्मा अलैहिस्सलाम ने तवज्जो दिलाई। अल्लाहुम्मा लन अव्वला ज़ालिमन ज़लमा हक मुहम्मदिन व आल मुहम्मद व आखरा ताबिन लहु वला ज़ालिक, अल्लाहुम्मा लन इसाबतल लती जहदतल हुसैन, अल्लाहुम्मा लन अव्वला ज़ालिमन ज़लमा हक मुहम्मदिन व आल मुहम्मद व आखरा ताबिन लहु वला ज़ालिक, अल्लाहुम्मा लन, अब ये बीच में आ रहा है, इसाबतल लती जहदतल हुसैन। न समझें कि जहादत हुसैन इब्तदा है मसाइब अहले बैत अलैहिस्सलाम की, जहादत हुसैन वो शायत व बायत व ताबियत, यहाँ पर अचानक जो है वो मसाइब हो गए इमाम हुसैन के, बस अगर मसाइब इमाम हुसैन के यहाँ पर हो गए तो मसाइब इमाम हसन कहाँ से हुए, मसाइब मौला अमीरुल मोमिनीन कहाँ से हुए, मसाइब जनाब सैयदा कहाँ से हुए, तो इस जानिब तवज्जो रहे। और इस मौजू को रस्मी तौर पे कभी कभी डिस्कस करने से मसला हल नहीं होगा, याद रख, क्योंकि इस मौजू को डिस्कस करने में हमारे लोग भी कुछ लेता और लाला से काम ले रहे हैं, कुछ घबरा रहे हैं, कुछ शर्मा रहे हैं, कुछ नारों से डर रहे हैं, कुछ तोहमतों से डर रहे हैं, और दूसरी जाने बाहर वाले भी कोशिश कर रहे हैं कि ये काम ना हो, याद रख। अब क्योंकि इस काम को करने वाले कम हैं और घबरा रहे हैं तो इस मौजू की तकरार जरूरी है, और ना फकत यहां पर, हर जगह जरूरी है, ताकि इस चीज से क्लियर हो कि शहादत इमाम हुसैन 50 साल बुग़्ज़ खुदा रसूल और बुग़्ज़ अहले बैत अलैहिस्सलाम का नतीजा है। ये 61 हिजरी का अचानक एक आदमी ने
क्योंकि अगला मरहला मुमकिन है, ये भी कहा जाए कि हाँ वो शराब के नशे में था, शराब के नशे में तो कोई गुनाह ही नहीं है, वो माजरत यानी शराब गुनाह है, लेकिन शराब के नशे में अगर कोई गुनाह कर दे तो कहा जाएगा उसने बगैर सोचे समझे कर दिया। ये भी जहन में रहे कि यजीद को बचाने की भी साजिश हो रही है। अब ये और बात है कि बास पहले वाले भी बड़े पक्के शराबी थे, मरते मरते भी शराबी निकली पेट से, सलावत पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अभी और बात है कि उनके मानने वाले शायद ये कहें कि जी थेरेपी हो रही थी, इतने बेचारे पक्के थे कि कम करते करते डोज भी तो कितने साल लग गए कम करते करते, 25 साल 30 साल 50 साल, कितने भी लखे चाहिए, कौन सी डोज थी कि जिसकी थेरेपी जो है वो हो ही नहीं पाई। सलावत पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक रिवायत जो मशहूर मारूफ है अरबईन से रिलेटेड, वो है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की, लेकिन एक दूसरी रिवायत है जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मंसूब है और उसमें कुछ मोमिनीन की और भी सिफात हैं कि जो इसमें भी आ जाएंगी, लिहाजा तबर्रुकन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की रिवायत भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे अगर ज़िंदगी रही, लेकिन फ़िलहाल जो है वो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की रिवायत वो हम पढ़ रहे हैं, क्योंकि वो जो रिवायत है मशहूर मारूफ इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की, जिसमें 5 अलामतें बयान हुई हैं कि जिनमें से एक है 51 रकत नमाज और खाक पर सजदा करना, सीधे हाथ में अंगूठी पहनना, ज़ियारत अरबईन और बआवाज़ बुलंद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहना नमाज में। तो उसे हम तफसील से दोबारा डिस्कस करेंगे, पिछले साल भी डिस्कस किया था, लेकिन वो सारी चीज़ें इस रिवायत में आ जाती हैं और इसमें मज़ीद कुछ चीज़ें हैं, लिहाजा इसको भी फोकस किया जाएगा ताकि ये रिवायत भी जो है मंजर आम पर आए, क्योंकि इसमें वो 5 चीज़ें हैं। ये रिवायत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से नकल हुई। आवाज़ बुलंद सलावत। और इस रिवायत को भी दोबारा जब हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करेंगे तो कोशिश करेंगे कि शुरू से दोबारा उसका एक तकरार का सिलसिला हो, बेशक तफसील के साथ ना हो। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कि जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छठे खलीफा और उम्मत मुस्लिमा के छठे इमाम थे, और इस जानिब हमेशा तवज्जो दिलाते हैं कि जब भी जिक्र किया जाए मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम सलाम का तो बताया जाए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले खलीफा और उम्मत मुस्लिमा के पहले इमाम। एक तकसीम बंदी जो डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने की, लेकिन जब किसी का नाम लिया जाए तारीफ की जाए तो मुराद ये नहीं होती कि किसी के हम सारे नज़रियात के फेवर में, तो बिला शक वो नासिबी तो नहीं है, दुश्मन अहले बैत तो नहीं है, लेकिन ज़ालिम और मज़लूम, कातिल और मक़तूल दोनों को साथ लेके चलना चाहते हैं तो उसके तो हम ज़ाहिर फेवर में नहीं हैं, या जो पाकिस्तान में उनका सियासी काम था उसके भी फेवर में नहीं है। तो ये चीज़ क्लियर करना ज़रूरी होती है, किसी की अगर किसी बात को कोट किया जाए तो उसके कतन ये माना नहीं है कि उसकी सारी चीज़ों के हम फेवर में, और उमूमन हमारे ऐसा माहौल बनाए किसी की तारीफ हो तो लोग समझते हैं शायद हम उसके मुकम्मल फेवर में या उसके नज़रियात में, ऐसा नहीं है, किसी एक चीज़ को कोट किया जा रहा है। तो उनकी दो किताबें हैं कि जिनका हम आमतौर पर नाम लेते हैं, एक है कौलुल जली अला सैफुल जली अला मुनकिर विलायत अली, एक तेज़ धार तलवार मुनकिर विलायत अली पर, और एक किताब है कौलुल मुअतबर फ़ी इमामिल मुंतज़र। और इन दोनों में उन्होंने आइम्मा इस्नाशर की इमामत का ज़िक्र किया है, और फिर उन्होंने एक तकसीम बंदी की है कि जो खुलफा हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, एक तो वो हैं कि जिनके ज़रिए से अल्लाह सुबहाना व ताला तक पहुँचा जाएगा, जिनके पास विलायत खुदाबंद तबारक व ताला है, वो हैं 12। और वो 12 कौन है, यानी मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाफर सादिक, इमाम मूसा काज़िम, इमाम रज़ा, इमाम मोहम्मद तकी, इमाम अली नक़ी, इमाम हसन अस्करी और इमाम महदी हुज्जत इब्न अल हसन अल अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो उन्होंने इनके लिए कहा है कि ये हैं खुलफाए इलाही, और वो जो 4 खुलफा उनके लिए कहा है खुलफाए सियासी।
अब ये जहन में रहे कि वो चार नहीं है, वो असल में पांच हैं। खुलफाए राशिदीन में से पांचवें को माइनस किया जाता है, और वो थे पांचवें इमाम हसन अलैहिस्सलाम उनके हिसाब से। यानी उनके यहाँ जो एक रिवायत है कि मेरे बाद 30 साल खिलाफत रहेगी, उसमें आखिरी 6 महीने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के। और ये जो किताब है मौलाना मौदूदी की खिलाफत मुलुकियत, तो वो इसी रिवायत की बुनियाद पर है कि ये 30 साल खिलाफत और बाद में मुलुकियत। उस किताब में उन्होंने तीसरे खलीफा के जो इक्तिसादी खुर्द बुर्द थी उसको भी डिस्कस किया, बनु उमैया के मसाइल को भी डिस्कस किया, मुआविया के मसाइल को भी डिस्कस किया। उसको भी हमारे यहाँ लोग बहुत बड़ा काम समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। उनकी भी कोशिश यह है कि जो बुनियाद रखने वाले थे उनको बचा लिया जाए, ये चीज़ जहन में रहे। और अभी भी जो हमारे यहाँ बाज किताबी और इल्मी किताबी अफराद दावा करने वाले हैं, उनकी भी यही कोशिश है। और वो एक हमें लॉलीपॉप देते हैं कि देखें, हम बनु उमैया को बुरा कह रहे हैं, बस हम बुरा कह रहे हैं, बाबू किसी को बुरा कहना छोड़ दें। बाबा, अगर तुम शैतान को बुरा कह रहे हो तो कहो, हम पर कोई आसान थोड़ी है। लेकिन अगर एक शैतान का मानने वाला हमसे कह के जी हम शैतान को बुरा कह रहे हैं थोड़ा बहुत, अब आप जो है वो खामोश हो जाएं, तो हम क्यों खामोश हो जाएं? वो कहें ना कहें उनकी जिम्मेदारी है, हमारा अपना अकीदा है, हमारी अपनी जिम्मेदारी है। तो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन खुलाफा में से हैं जिन्हें अल्लाह सुबहानहू व तआला ने करार दिया है, और उनकी खिलाफत और इमामत का ऐलान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि सिद्दीक अकबर और फारूक आजम, फारूक जो लकब दिया वो अशरफुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अमीरुल मोमिनीन को दिया है सिद्दीक अकबर लकब। जनाब अबू बकर को रसूल अल्लाह ने नहीं दिया, याद रखें, अवाम ने दिया। अवाम किसी को टाइटल दें या अशरफुल अंबिया किसी को टाइटल दें, कौन सा मुकद्दम है? फारूक लकब जो है वो अशरफुल अंबिया ने नहीं दिया उनको, वो मौला अमीरुल मोमिनीन को दिया। अंता सिद्दीकुल अकबर, अंता फारूक हज़ल उम्मत। तो अवाम ने, उन लोगों ने उनको अपने खलीफा अव्वल सियासी को लकब दिया सिद्दीक अकबर। उन्होंने और खलीफे सियासी के दोवम को यरूशलम के यहूदियों ने और ईसाइयों ने लकब दिया है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दिया। इसके ऊपर तफसील से हमारी गुफ्तगू है कि सिद्दीक अकबर फारूक आजम लकब किसका है और किसने दिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें जहन में रखना चाहिए खुलफाए इलाही और खुलफाए सियासी, या बाल्फाज दीगर खुलफाए वाकई व खुलफाए करारदादी यानी बना दिए गए। अब इसके लिए जो लफ्ज़ है आमतौर पे अरबी में इस्तेमाल होता है वो उर्दू में बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है। यानी किसी चीज़ को अगर बनाया जाए, मिसाल के तौर पे कहा जाएगा ये कानून इलाही है, लेकिन ये जो रेड लाइट या ग्रीन लाइट वाला कानून है ये कौन सा कानून है? कानून जाली है, जाल, जाल यानी बनाया गया है। अल्लाह सुबहान व तआला की जानिब से बहुत सारे कानून हम लोग बनाते हैं, तो कहा जाएगा वो खुलफाए इलाही हैं और वो खुलफाए जाली, जाली यानी लोगों ने करार दिया है, यानी वो सियासी। और सियासी उल्फा का खुलफा का ज़माना गुजर गया जब सियासत ख़त्म हो गई, याद रखें उनका ज़माना गुजर गया है, लेकिन इलाही खुलफा का ज़माना हमेशा से था और हमेशा रहेगा, और उनकी इताअत का सिलसिला बाकी रहेगा। सियासी खुलफा की इताअत का ज़माना गया, अब वो कोई हुक्म हमें नहीं दे सकते कि फ़ौज इधर लाओ कि उधर ले जाओ, ये करो कि वो करो, वो जिन पर वाजिब भी था तो अब नहीं है कुछ उन पर वाजिब। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम खुलफाए इलाही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हैं, यानी उम्मत मुस्लिमा के छठे इमाम हैं और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छठे खलीफा हैं। अब इन बातों की बाज़ दफ़ा तकरार इस वजह से ज़रूरी होती है कि गलत नज़रियात न फैलने दिए जाएं
مقابلہ کرنا ہوگا ہر جگہ. مثال کے طور پہ ہمیں لقب دیا جاتا ہے رافضی. رافضی سے کیا مراد؟ انکار کرنے والے. بڑی اچھی بات ہے. انکار کرنا یا قبول کرنا نہ اچھی بات ہے نہ بری بات ہے. انکار کرنا یا قبول کرنا نہ اچھی بات ہے نہ بری بات ہے. یہاں پہ سوال ہوگا کس کا انکار کرنا اور کس کا اقرار کرنا. آیت الکرسی میں بھی کیا ہے؟ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ. یعنی مؤمن باللہ اچھا ہے کہ نہیں ہے؟ کہتا نا اچھا ہے. اور کافر اچھا ہے؟ ہاں کافر ہے طاغوت. لیکن اگر اس کے برعکس ہو جائے, کافر باللہ ہو جائے اور مؤمن طاغوت ہو جائے, الٹا ہو جائے گا. لہذا مؤمن گو کے جنرلی ہم کہتے ہیں مؤمن سے مراد ہوتی ہے مؤمن باللہ, اور جب کافر کہا جاتا ہے یعنی کافر باللہ کہ جو اللہ کا کفر کرے, حق کا کفر کرے. بالکل ایسے ہی ہے رافضی. نہ رافضی اچھی بات ہے نہ بری بات ہے. لیکن اگر ہمیں ٹائٹل دیا جاتا ہے تو کوئی ہمیں پریشانی نہیں ہے, ہم تو سوال کریں گے کیوں. اچھا, چند لوگوں کو نہ ماننے کی وجہ سے اور کیونکہ ہم ان کو نہیں مانتے اور کیونکہ ان کا انکار کرتے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, ہمارے لیے خوشی کی بات ہے. لیکن جن کو آپ, جن کی وجہ سے آپ ہمیں رافضی کہہ رہے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اشرف الانبیاء کے آخر زمانے میں جب انہوں نے حکم دیا تو انہوں نے رفض کیا. رفض کس سے کیا؟ رسول اللہ سے انکار کیا, رسول اللہ کا انکار کیا, رسول اللہ کی مخالفت کی. اب یہاں پہ سوال کیا جائے گا, رسول اللہ سے رفض کرنے والا قابل مذمت ہے یا ان رفض کرنے والوں سے رفض کرنے والا قابل مذمت ہے؟ رافضی اور رسول قابل مذمت ہے یا رافضی اور رافضی یا رسول قابل مذمت ہے؟ اللہ کے رسول کے حکم کا انکار کرے وہ زیادہ قابل مذمت ہے, یا اس انکار کرنے کی وجہ سے ہم اس کا انکار کریں وہ قابل مذمت ہے؟ قطعاً اس کا انکار قابل مذمت ہے. ہم اس کا انکار کر رہے ہیں کیونکہ اس نے رسول کا انکار کیا. حجر و حزیان و بکواس کی نسبت دی, جو رسول کے قول کو حجر و حزیان و بکواس کہے ہم نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. لیکن اس نے کس ریجیکٹ کیا؟ اس نے اللہ کے رسول کو ریجیکٹ کیا. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ میں تمہیں لکھ کے دوں, وہ کیا کہتا ہے؟ غلبہ الوج انہ لا یہجر ان الرجل لا یہجر. یہ ساری چیزیں ہماری کتابوں کی نہیں ہیں کہ اس پر بیماری کا غلبہ ہے, یہ بہکی ہوئی بات کر رہا ہے, یہ آدمی بہکی ہوئی بات کر رہا ہے. اچھا, ان میں سے کون سی ایسی بات ہے کہ اگر وہ بری نہیں ہے تو وہ ہم کہہ دیں ان کے لیے؟ یہ کہا جاتا ہے, عام طور پر بحث کی جاتی ہے کہ جی نہیں, یہ نہیں کہا تھا کہ آدمی بہکی ہوئی بات کر رہا ہے. نا بابا, یہ بھی آپ کے علماء نے لکھا ہے, یہ بہکی ہوئی بات کر رہا ہے, یہ بھی لکھا ہے, اس آدمی پر بیماری کا غلبہ ہے, یہ بھی لکھا ہے. لیکن آخر میں نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یعنی اس کی بات کا اعتبار نہیں ہے, بول رہا ہے بولنے دو, یہی ہے. تو ہم رافضی ہیں اللہ کے رسول کے قول سے رفض کرنے والے سے. اب یہاں پہ دیکھنا ہوگا کون سا رافضی اچھا ہے, کون سا رافضی برا ہے, کون سا مومن اچھا ہے, کون سا مومن برا ہے, کون سا کافر اچھا ہے, کون سا کافر برا ہے. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. امام فرماتے ہیں یعرفو شیعتنا بخصال شتا. ہمارے شیعہ پہچانے جاتے ہیں چند خصوصیات کی وجہ سے. اب اس روایت کو تفصیل سے دوبارہ ہم بیان کریں گے, لیکن اس وقت کیونکہ وقت بھی کم ہے اور ہمیں بھی آنے میں دیر ہوئی, لہذا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ ناراض ہوتے ہیں مجالس کی انتظامیہ سے, تو ساری خطا ان کی نہیں ہے, ہماری غلطی تھی کہ ہم ایکسپریس وے میں چلے گئے تو بہت دور سے آئے. تو یہاں پہ سوال کرنے والے نے سوال کیا, قل تو جعل تو فدا کا بے ماذا یعرفون, کس چیز سے پہچانے جائیں گے؟ امام فرماتے ہیں چند خصلصوں سے ہمارے شیعہ پہچانے جاتے ہیں. اب یہاں پر مراد جو ہے وہ یہ ہے کہ اچھی کوالٹی والے. ظاہر ہے جو اصل ہے وہ تو توحید عدل نبوت امامت قیامت ہے, یعنی بار مراد ہو رہی ہے جو اپنے اچھوں کے درمیان ہیں, یعنی ہیں شیعہ لیکن ان میں
अच्छी सिफात क्या होनी चाहिए। अब उनमें जो सबसे पहले सिफत का आपने जिक्र फरमाया है वो क्या है, बिस्सखा वल बज़ल लिल अख्वान, कि वो सखी हैं और देते हैं अपने भाइयों। इस जानिब बहुत ज़्यादा तवज्जो होनी चाहिए। अब क्योंकि रिवायत में ये पहला है तो इसको हम पहले बयान कर रहे हैं। अब ये और बात है कि नकल करने वाले ने इनको आगे पीछे कर दिया हो, किताबों में लिखने वालों ने आगे पीछे कर दिया हो, ये अलग मौजू है, लेकिन इस पर जिस तरतीब से है वो यही है। तो मुराद ये है कि जब भी कोई माशरा बनता है, कम्युनिटी बनती है, तो वो इसी से बनती है। मिसाल के तौर पे आम तौर पे कहा जाता है कि जी फलानी कौम यहाँ पर है, उनमें बड़ा एका है, तो बाबा आपको किसने रोका है? फलानी कौम जो है वो मकान खरीदती है, बेचती है, तो अपने ही अफराद के ज़रिए से करती है, आपको किसने रोका? फलानी कौम जो है वो अपने ही अफराद को जो है बुलाती है, फलानी कौम जो है वो अपने ही अफराद के लिए बड़ा अच्छे उनके अटर्नीज़ हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि हमारे अटर्नीज़ क्यों नहीं अच्छे हैं हमारे अफराद के लिए? हमारे यहाँ नौजवान जो हैं वो अपने मुल्क के नौजवान को बुलाने के लिए क्यों नहीं कोशिश करते? मसलन हमने दर्जनों जगह इस चीज़ को डिस्कस किया है कि जो हमारे बच्चे हैं, हमारे नौजवान हैं, उनको भी तो बुलाया जा सकता है, उनको भी तो सपोर्ट किया जा सकता है। क्या हमारे पास अटर्नीज़ नहीं है कि जो इस किस्म के काम करें और ये तहकीक करें कि कौन से सूबे में, कौन से इलाके में, कौन सी यूनिवर्सिटी में, कौन से शहर में ज़्यादा आसान है? हमारे यहाँ तो काम इसके बरखिलाफ़ हो रहा है। बरखिलाफ़ क्या हो रहा है? हम तमाम इंसानों का एहतराम करते हैं, तमाम अदियान का एहतराम है, तमाम मज़ाहिब का एहतराम है बिला शक, लेकिन ये जो मौजू डिस्कस कर रहे हैं ये हमारा हक़ ज़ाया हो रहा है चंद एतबार से। वो क्या मौजू है? यहाँ पर गवर्नमेंट ने सोचा पाया कि जी शियों की एक तादाद को हमें बुलाना है, अब उसमें शिया नहीं आ रहे, उसमें दूसरी अकवाम शिया बन के आ रही हैं। उन दूसरी अकवाम के कदम हमारे सर आँखों पे हैं, लेकिन शिया बन के आने में हमें एतराज़ है कि इन लोगों ने रखा है इसलिए कि शिया मारे जा रहे हैं, तो वो वहाँ मरें और आप उनके नाम पर यहाँ आएँ और आप उनके मरने पर एतराज़ भी ना करें। और हमारे शियों का एक दो का मरना तो नॉर्मल हो जाए, 10-20 का मरना तो नॉर्मल हो जाए, जब 200 की तादाद में या 100 की तादाद में मरें तो मीडिया में आए और उसमें भी कुछ हमारे खाइन कहें कि ये हमारे उलमा और ज़ाकिरीन की वजह से हुआ कि खुदा उन पर लानत करे, और उधर उनके लोग जो हैं शोर करें कि जी ये शियों की वजह से हुआ, यानी फिर भी दहशतगर्दों को बचा लिया जाए। अलबत्ता इसमें जो वाकन खयानत है और ये तमाम सेंटर्स वालों को सोचना चाहिए, अभी हम कहीं की बात नहीं कर रहे, बिल्कुल जनरल बात कर रहे हैं, ना इस वक्त हमारे जहन में कोई सेंटर है, लेकिन ये ऐसा हुआ है। वो क्या हुआ है कि जब कोई आदमी आता है कहता है जी हमको मेंबर बना लो, कितने में मेंबर बना लो? 50, 100, 150, 200 में। वो पूछना चाहिए कि ये इस मेंबरशिप को मिसयूज़ कर रहा है। अगर गवर्नमेंट ने 5 लाख अफराद का सोचा हुआ है तो 2.5-3 लाख दूसरे आ जाएंगे। बिलाखिर हमारे अफराद अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में मरने के लिए हैं, उनका हक नहीं है कि वो बाहर निकलें। तो बाज़ दफ़ा लोग पैसे ले के लेटर दे रहे हैं कि जो कतन गलत है, बाज़ दफ़ा लोग बग़ैर तहकीक के लेटर दे रहे हैं, वो भी गलत है, तहकीक करनी चाहिए। क्यों मेम्बरशिप दें? कोई कहे कि हमें लेटर दे दो कि हम शिया हैं, वाज़े कहना चाहिए कि बाबा हम सिर्फ लेना जानते हैं, देना नहीं आता हमारे कानून को, लेने का पर्चा वर्चा देती नहीं हम, तो सिर्फ दो इधर डालो जाओ, हम कोई लेटर नहीं देते इमिग्रेशन के लिए, ये हमें करना होगा। अब मुमकिन है कोई कहे दूसरी अकवाम आ जाए, बाबा एक फिगर इनके लिए इन्होंने शियों के लिए जहन में रखा हुआ है, वो जब पूरा हो जाएगा फिर हमें नहीं कोई बुलाएगा। लेकिन यही खाली प्रॉब्लम है ना, इससे ज़्यादा ख़तरनाक प्रॉब्लम है जिसको वाकन में नहसुल कौम यहाँ पर जो अटर्नीज़ और पढ़े लिखे लोग हैं उनको उठना पड़ेगा। दूसरा प्रॉब्लम क्या है? दूसरा प्रॉब्लम ये है कि ये सब के सब तकवी नकवी आबदी जाफरी जैदी बन चुके हैं, ये सब के सब जो हैं इस वक्त शियत पर अमल नहीं कर रहे हैं, ये सब के सब जो हैं ये कहेंगे कि हम शिया थे
लेकिन हमें पता चला है कि शियत बातिल है, लिहाजा हमने छोड़ दिया है। वो कभी भी यहाँ पर नहीं कहेंगे कानून के ख़तरे की वजह से कि हम शिया बन के आए हैं। वो जब दूसरे सेंटर्स में जाएंगे और उनसे सवाल किया जाएगा कि आप नकवी हैं और आप कैसे हुए, क्या हुआ, तो वो क्या कहेंगे? लोगों से ये कहेंगे कि जी मैं धोखा दे के आया हूँ। वो लोगों से कहेंगे हम शिया थे और अब हमें यकीन हो गया है कि ये बातिल है। अब आप तसव्वुर करें कि आपको खुसूसन कैनेडा में आइंदा 10-20 सालों में कई लाख लोग मिलेंगे तकवी नकवी आबदी जाफरी के, जो जाली सैयद होंगे और वो सब ये कह रहे होंगे कि हम शिया थे और अब शिया नहीं रहे क्योंकि हमें यकीन हो गया कि ये बातिल हैं। यानी आपकी अगली नस्लों का मोरल डाउन होगा और दुश्मनान अहले बैत का मोरल हाई होगा कि इतनी बड़ी तादाद जो है ये उन लोगों की है कि जो मज़हब को छोड़ चुके हैं। खतरनाक काम हो रहा है, याद रखो। इमाम फरमाते हैं जो पहली सिफत है, और ये वाला काम इत्तफाक से हमारे सेंटर्स में है ही नहीं कहीं, यानी वाकन कहीं पे है कि किसी स्टूडेंट को सपोर्ट करने का कोई सिलसिला, मसलन कहीं पर कोई प्लानिंग का कि जी इतने कमरे हों कि जिनमें अपने स्टूडेंट्स को रख सकें, मसलन कहीं पर भी मसलन कहीं ऐसा ऐसी कोई फिक्र ही नहीं। जबकि इमाम इस रिवायत में फरमा रहे हैं कि पहली सिफत क्या है, बिस्सखा वल बज़ल लिल अख़वान, कि सखी होंगे और बज़ल करेंगे यानी देंगे किसको, अपने भाइयों। अलबत्ता यहाँ पर जो हमने आम तौर पर सुना है, और ये काम ऐसा बाज़ दफ़ा अमेरिका में भी हुआ है, और एक दफ़ा जो है वो उसका हमें भी तजर्बा है कि कुछ लोग जो रेफ्यूजीज़ आए थे अफ़गानिस्तान वगैरह से, तो हमने एक दोस्त से कहा कि भाई इन लोगों की हेल्प की जाए, और हमने ताकीद की कि नए सामान के ज़रिए। ये जो सखावत लोग दिखाते हैं कि जी हमारी बेसमेंट में से आप सामान ले जाएं, सखावत नहीं है, वो ये जानते हैं कि इसको फेंकने के पैसे लगेंगे, कोई ले जाएगा तो वाहन बचत। वाहन गाड़ी के लगेंगे, सामान उठाने के लगेंगे, और बाज़ दफ़ा मुमकिन है कि इतने सामान के लिए वो मंगाना पड़े, बड़ा वाला जो ट्रैश का बिन होता है क्या होता है, तो वो यहाँ पे सखी हो जाते हैं कि हमारी बेसमेंट में से जो चाहे ले जाएं। बाबा ना, अगर तुम इतने सखी हो तो कहते हैं हमारे इसमें कमरों में से ड्राइंग रूम में से जो ले जाना है ले जाएं। तो लिहाजा एक दफ़ा ख़ुद हमारे साथ ऐसा हुआ कि किसी अफगानी अफगानिस्तान से जो आए हुए मोमिन थे उनके लिए हमने कहा कि नई चीज़ें हों, चाहे अफराद का चार अफराद का कटलरी हो, क्रॉकरी हो, ग्लासेस हो, जो कुछ नया हो, डिसेंट चीज़ हो बाबा, कल को कोई भी मोहताज हो सकता है। पता चला एक कोई कह रहा है कि ये अलमारी उठा लें, इत्तफाक से को कि हम इतना ज़्यादा तो हमने फिर भी कुछ नहीं कहा, मैंने कहा कि ना बाबा इस अलमारी को तो फेंकने के भी पैसे लगते हैं, यानी ये अलमारी जिसके ऊपर जा बजा बच्चों के आपके पिछले 10 साल के स्टिकर लगे हैं किसी मोमिन को देने के काम किए, या फिर किसी ने बुलाया, हमने किसी को भेजा नहीं कि किसी की इज्जत जाए, वाकई कितनी बेइज्जती होती, हम खुद गए लेने, हमें ऐसे पुराना सामान दिखा दिया कि ये है। अब अगर हम किसी को भेज देते ये सोच के कि जी मोमिनीन के पास एक मोमिन को भेज रहे हैं, तो आप सोचें कि क्या इज्जत अफजाई होती। तो उस काफ़ी सामान में से सिर्फ हमने एक चीज़ उठाई, फिर वो एक 16 पीसेस डिनर सेट था, हमने कहा ये नया है, सिर्फ ये उठा सकते हैं, वो इल्ला कुछ नहीं। ये भी जहन में रखें कि बज़ल के माना ये नहीं होते कि जो बेसमेंट में कचरा है वो ले जाओ उठा के, ये चीज़ जहन में रहे। और फिर इमाम फरमाते हैं वो मुआवनतुहुम फिल उस्र वल युस्र, कि वो एक दूसरे की मदद करते हैं खुशहाली में भी और मुश्किलात में भी। ना ये कि बिल्कुल वेलफेयर वाले बन जाएंगे जी मोमिनीन को सदकात ही देते रहें, ना मुमकिन है बाज़ दफ़ा एक मोमिन अच्छे हालात में हो और उसको ज़रूरत हो, मॉरल ज़रूरत हो, बीमार हो, उसे ज़रूरत हो, कोई अस्पताल में आके उसके साथ बैठे और गप में लड़ाए, माली परेशानी नहीं है, बात करना है उसे, तन्हाई है उसको,
तो एक अहम तरीन काम जो किसी भी कम्युनिटी के लिए ज़रूरी होता है वो होता है कि एक दूसरे की मदद करें। अब ये मदद का जो सिलसिला है, एक सादा सा अल्फाज है, वो मुआवनत हो। मुआवनत हो किस में? तजारत में, नौकरी दिलाने में, घर दिलाने में, रिश्ता कराने में, हॉस्पिटल ले जाने में, दवा दिलाने में, गाइड करने में, कोई नया आया है तो उसको ड्राइविंग सिखाने में, नया आया है तो उसको ड्राइवर लाइसेंस दिलाने में, उसको जॉब दिलाने में, हज़ार किस्म की मुआवनत हैं। मुआवनत जो है वो वाली नहीं है कि जो बेसमेंट से पुराना सामान ले जाओ, हमारा ख़र्चा कम कर दो, या हमें फेंकना होता तुम ले जाओ इसको, हम बहुत सखी हैं ना। ये जो मुआवनत का सिलसिला याद रखें, इसके लिए मल्टी मिलियनर होना ज़रूरी नहीं है। मुआवनत में जो है वो ये भी हो सकता है कि नए आए हुए बच्चे को आप ड्राइविंग सिखा दें, ये भी हो सकता है कि मैं तुम्हें सिखाऊंगा और मैं तुम्हें टेस्ट दिला दूंगा, मैं तुम्हें ले जाऊंगा, मैं तुम्हें ले आऊंगा, जेब से कुछ भी नहीं गया, मुमकिन है कि $30-40 का पेट्रोल जाए सिर्फ। मुआवनत के लिए बहुत ज़्यादा माल की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से किसी को गाइड करना, एक को दूसरे से मिलाना, नौकरियाँ करवाना, या रिश्तों का जो मसला है, ये खुद एक अहम तरीन मसला है। अब मुमकिन है कोई कहे कि जी इन अयाम में मेंबर से रिश्ते की बात हो रही है ना, हम ये नहीं कह रहे कि आजकल किसी का रिश्ता हो जाए। रिश्ते कराने की मुराद ये है कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के बाग को हरा रखना, यानी इमाम ज़मान के चाहने वालों को इधर उधर ना जाने दें, आपस में इनके रिश्ते कराएं। ये खुद एक अहम तरीन इबादत है और इसको बिल्कुल बुरा नहीं समझना चाहिए। ये वाकई हर इदारे में और हर जगह और हर मरकज़ में कुछ पढ़े लिखे लोग और बुज़ुर्ग ख़वातीन और बुज़ुर्ग हज़रात हों जो इस चीज़ को संभालें और इबादत समझ के संभालें कि इसके ज़रिए से इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के चाहने वालों की नस्लें बढ़ेंगी, उनका बाग आबाद होगा, उनकी नस्ल में कसरत होगी, उनके चाहने वालों में कसरत होगी। तो मुआवनत के माना जो हैं, जितने चाहे लिए जा सकते हैं और मुआवनत के बारे में जितना चाहे डिस्कस कर सकते हैं, मुआवनत के बारे में अगर लिस्ट बनाना शुरू किया जाए तो हज़ार किस्म की मुआवनत हो सकती है, यानी एक दूसरे की हेल्प। ये दोबारा ताकीद करूं कि इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप फाइनेंशियली बहुत मजबूत हों और आपके पास बहुत पैसा हो तो फिर आप काम करेंगे। बाज़ दफ़ा बग़ैर पैसे के भी काम हो सकता है, बग़ैर पैसे के भी काम हो सकता है, और वह हज़ारों किस्म के काम हैं, लेकिन इसके लिए बिलाखिर सोचना होगा, काम करना होगा और आगे बढ़ना होगा, और ये जानना होगा कि ये सोच लेना कि अल्लाह ने हमें माल नहीं दिया, हम तो हैंड टू माउथ हैं, लिहाजा हम कोई मुआवनत का काम ही नहीं कर सकते, क्योंकि तकलीफ़ माला युताक है, अल्लाह ने हम पर ऐसी ज़िम्मेदारी डाली नहीं है, क्योंकि अल्लाह ज़िम्मेदारी जब डालता है कि जब हम उसके अहल हों। हाँ, अब अगर ये कोई सोचे कि अल्लाह मुझसे रोज़े क़यामत पूछेगा कि हज़ार अफराद का अस्पताल क्यों नहीं बनाया था, तो कतन हमसे नहीं पूछेगा, क्योंकि हमें हज़ार बिस्तरों का अस्पताल बनाना हम पर लाजम नहीं था, यतीम खाना हम पर बनाना लाजम नहीं था, क्योंकि माल नहीं था। लेकिन इतना ज़रूर सवाल होगा कि अगर कहीं तलाक हो रही थी तो जाके रुकवा सकते थे प्यार मोहब्बत से या नहीं। ये खुद एक इज्तमाही मसला है कि जिस पे चंद बुज़ुर्गों को हमने कोशिश की थी कि जब शिकागो में थे कि ग्रुप बनाया जाए, 5-6 बुज़ुर्ग ख़वातीन और उनके शौहर हों, और असल हदफ हमारा ये था कि जहाँ पर फैमिली प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर खुश मिजाज किस्म के बुज़ुर्ग जाएँ और इनको बहलाएँ, खिलाएँ, पिलाएँ, और इनको रोकें कि कभी भी कोर्ट ना जाएँ, क्योंकि बाज़ दफ़ा जब कोर्ट में जाते हैं तो काम ख़राब से ख़राब होता चला जाता है, और उनको रियलाइज़ कराएँ कि ये मसाइल होते रहते हैं, कोई ऐसे मसाइल नहीं हैं। ये ख़ुद एक अहम तरीन बात है कि बताना कि ये अप एंड डाउन ज़िंदगी का हिस्सा हैं, ये तुम्हारे साथ पहली दफ़ा ज़िंदगी में नहीं हुए, हमारे साथ भी हुए थे और मामला सही हो गया। तो अब आप तसव्वुर करें कि चंद बुज़ुर्ग अगर यही काम करें, जेब से पैसा जाएगा मुमकिन है $1 का, तो मुआवनत के बारे में हम हज़ार शिकें नहीं बनाएंगे, लेकिन मुआवनत जिस किस्म की, जहाँ पर जिस तरह से हो सके, जितनी ज़्यादा हो सके, ये अलामत है उन मोमिनीन की कि जिनकी तारीफ इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाई। और फिर इसके बाद उस रिवायत की 5 चीज़ें बयान होती हैं, बाद में कुछ और चीज़ें बयान होंगी कि जो इंशाल्लाह हम बयान करेंगे। तो मोमिनीन की मदद करने के बारे में तसव्वुर कर लें और मोमिनीन को मजबूत करने के बारे में तसव्वुर कर लें कि एक जो उनका अहम तरीन रिश्ता है,
جب انہیں مومن اور اخوان کہا جا رہا ہے یعنی ولایت مولا امیر المومنین اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ. بس ایک انسان کی اگر ہم مدد کرتے ہیں چاہے وہ کسی بھی دین کا ہو اور حتیٰ وہ دین نہ رکھتا ہو تو بھی ثواب ہے, لیکن جب ایک انسان کی ہم مدد کریں اور اس عنوان سے کریں کہ ان کا اور ہمارا مولا ایک ہے اور ان کے اور ہمارے قتل ہونے کا سبب بھی وہی مولا ہے, یعنی اس کا عشق, اس کی محبت, اور پھر اس کے بعد مدد کی جائے, یا یہ کہ جناب سیدہ سے مودت کرنے والا ہے ان کے دشمنوں سے نفرت کرنے والا ہے. اور اگر کوئی سادات میں سے, ہم نہیں کہتے صرف سادات کا کریں, ہر انسان کا خصوصاً بعد میں مومنین کا, تو انسان یہ سوچے خصوصاً جو سادات ہیں کہ ہم اور یہ سید ہیں اس ذات کی وجہ سے کہ جو اشرف الانبیاء کا پھول تھی, اور اس ذات کی وجہ سے کہ جو دیوار اور دروازے کے درمیان جس کو مسل دیا گیا, اور جیسا کہ ہم نے توجہ دلائی تھی کہ ہمیشہ جناب سیدہ کے مصائب ہم بیان کرتے ہیں, اور اسی ذات سے مصائب اہل بیت کا سلسلہ شروع ہوا, اور یہی وہ ذات ہے کہ جس نے سب سے پہلے امامت مولا امیر المومنین کا دفاع کیا زبان سے بھی اور اپنی جان سے بھی اور اپنی اولاد سے بھی. سب سے پہلے اگر کسی کے گھر کا محاصرہ ہوا اور مولا امیر المومنین کی خلافت اور امامت کی وجہ سے ہوا تو وہ جناب سیدہ کے گھر کا ہو, کیونکہ جناب سیدہ کے گھر کا محاصرہ اس وجہ سے ہوا کہ ایک شخص کی بیعت لینے کے لیے حملہ کیا گیا کہ جتنے لوگ اس گھر میں ہیں گھر سے باہر نکل آئیں ورنہ گھر کو آگ لگا دیں گے, اور اگر کسی کا گھر اور در جلا تو جناب سیدہ کا جلا, اور اگر عالم اسلام میں سب سے پہلے بعد اشرف الانبیاء کسی کو ڈرایا گیا دھمکایا گیا تو وہ جناب سیدہ کو ڈرایا اور دھمکایا گیا, اور اگر بعد اشرف الانبیاء کسی کو مارا گیا, تصور کریں ابھی اشرف الانبیاء دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, تو جناب سیدہ پہ ظلم ہو. گو کے سخیفہ میں سعد ابن عبادہ کو بھی مارا گیا جو انصار میں سے تھے, لیکن بلا شک جو مقام جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا ہے وہ کسی کا بھی نہیں, اور اگر پھر کسی کے فرزند کو قتل کیا گیا, کسی کی اولاد کو قتل کیا گیا, عالم اسلام میں جو پہلا قتل ہوا ہے اشرف الانبیاء کے بعد تو وہ جناب سیدہ کا ہوا ہے, لیکن جو سیدہ کے شکم میں مولود تھا اس کا قتل ہوا جناب حضرت محسن سلام اللہ علیہ. سلام اللہ علیہ اجرکم اللہ. بس اگر کوئی کسی مومن کی مدد کرتا ہے جناب سیدہ کی مودت کی وجہ سے, اور اس وجہ سے کہ یہ شخص بھی جناب سیدہ کے قاتلوں سے نفرت کرتا ہے اور میں بھی جناب سیدہ کے قاتلوں سے نفرت کرتا ہوں, تو ایک مودت کا رشتہ ہے اور ایک جناب سیدہ کے قاتلوں سے بغض کا رشتہ ہے, تو بلا شک ایسے شخص کا عمل بہت ہی بلند ہوگا. کیوں؟ کہ درمیان میں جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی محبت ہے, درمیان میں جناب سیدہ سلام اللہ علیہ پہ ظلم کرنے والوں کا بغض ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں حل الدین الا الحب والبغض, آیا دین سوائے محبت کے اور بغض کے کچھ اور ہے؟ یعنی اللہ کی محبت اور اللہ کے مقابلے میں آنے والوں سے بغض, انبیاء کی محبت اور انبیاء کے مقابلے میں آنے والوں سے بغض, اور اوصیاء کی اور اہل بیت کی مودت اور ان کے مقابلے میں آنے والوں سے بغض, یہ اصل دین ہے. اجرکم علی اللہ. بعد اشرف الانبیاء جناب سیدہ کے گھر کا محاصرہ ہوا. ایک وقت آیا کہ ایک شخص نے کہا کہ جتنے لوگ اس گھر میں ہیں گھر سے باہر نکل آئیں ورنہ گھر کو آگ لگا دوں گا. تصور کریں کہ وہ اشرف الانبیاء کے جب مدینے سے نکلتے تھے تو سب سے آخر میں جناب سیدہ کی زیارت فرماتے تھے, اور جب مدینے میں داخل ہوتے تھے تو سب سے پہلے جناب سیدہ کی زیارت کرتے تھے.
सबसे पहले जनाब सैयदा के घर में आते थे और जब मदीने से निकलते थे तो सबसे आखिर में जनाब सैयदा के घर में आते थे। और वो दर के जिस दर पे खड़े होकर अशरफुल अंबिया सलाम करते थे और जब तक जवाब ना आ जाए उस वक्त तक घर में दाखिल नहीं होते थे और उस दर के दरवाजे पे तिलावत फरमाते थे आये तथीर की इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज्सा अहलिल बैत वयुतहिरकुम तथीरा। लेकिन उसी जगह खड़े होकर अशरफुल अंबिया के दुनिया से जाने के फौरन बाद जनाब सैयदा को धमकाया गया, बजाय आये तथीर की तिलावत के जनाब सैयदा को धमकाया गया, बजाय जनाब सैयदा से इजहार मवद्दत करने के जनाब सैयदा को धमकियां दी गईं। आज कुछ लोग ये कहते हैं कि सिर्फ डराया ही तो था। बिला शक कत्ल भी साबित है, जलाना भी साबित है, लेकिन हम सवाल करते हैं कि अगर यह भी साबित हो जाए कि जनाब सैयदा को डराया था और धमकाया था तो यह बात भी अबासत के लिए काफी है। अज्रकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि जनाब सैयदा ने जब उस शकी के ये डराने धमकाने के जुमलात सुने तो अपने बाबा को पुकारा। तसव्वुर करें कि अशरफुल अंबिया पे क्या गुजरी होगी। ये मसाइब जनाब सैयदा के बयान हो रहे हैं या अशरफुल अंबिया के बयान हो रहे हैं। दिल ये कहता है कि ये मसाइब बज़ाहिर जनाब सैयदा के हैं लेकिन दर हकीकत अशरफुल अंबिया के हैं कि जिस पर जनाब सैयदा को धमकाया गया होगा, जिस पर जनाब सैयदा को डराया गया होगा, उस पर कब्र में अशरफुल अंबिया पे मसाइब का पहाड़ टूट गया होगा कि अभी अभी मुझे दुनिया से रुखसत हुआ हूं, अभी अभी मुझे दफन किया गया है और मेरे बाद उस दरवाजे पे खड़े होके कि जहां पर मैं आयत तथीर की तिलावत करता था उस दरवाजे पे खड़े होके फातिमा को डराया जा रहा है। वो फातिमा के जिसके एहतराम में मैं खड़ा होता था और आगे दौड़ के उसको अपने गले से लगाता था, जिसके हाथों को चूमता था, जिसको अपने सीने से लगाता था, जिसके गुलुए मुबारक को चूमता था, जिसके गालों को चूमता था, जिसके बालों को सूंघता था, जिसको सीने से लगाकर मुझे मेराज की याद ताजा होती थी, जिसकी खुशबू सूंघ के मुझे अर्श मौला की खुशबू की याद ताजा होती थी, आज उस फातिमा को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। एक वक्त आया कि अशरफुल अंबिया को जनाब सैयदा ने पुकारा, अस्सलामु अलैका या बता, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, हाकजा युफलो बे बिन्तिका व हबीबतिका, आपके बाद आपकी बेटी और आपकी हबीबा पे ये सितम किया जा रहा है। अभी ये जुमले खत्म न हुए कि शकी ने हमला किया, फातिमा दीवार और दरवाजे के दरमियान पसलियां टूट के रह गई, बस मसाइब खत्म हो गए। फकत ये तसव्वुर करें कि जिस वक्त फातिमा की पसली टूटी उस वक्त अशरफुल अंबिया पे क्या गुजरी होगी।